तू फेमस हो गया तो तेरे पुराने रिश्तेदार भी आकर बोलेंगे, बेटा मुझे पहचाना। जब तुम कुछ बड़ा करोगे तो वो रिश्तेदार भी प्राउड फील करेंगे जो कभी तुम्हें इग्नोर करते थे। बेटा तू तो हमें बचपन से जानता है, लेकिन जब तुम स्ट्रगल कर रहे थे तब यही लोग पूछते तक नहीं थे। इसलिए अपनी सक्सेस पर खुद फोकस करो, क्योंकि कामयाबी के बाद दुनिया तुम्हें खुद पहचानने लगेगी।